चैलिडोनियम भी जिगर की दवाओं में एक अहम और काफ़ी मुफीद दवा है, लेकिन जिगर की दवाओं के अलावा चैलिडोनियम में खांसी से भी एक ताल्लुक़ है। और अगर ख़ारिश होकर खांसी बार बार उठे, इस हिस्से में गले की नाली में खराश हो, तो बाज़ दफ़ा चैलिडोनियम बहुत इफ़ेक्टिव है जब दूसरी दवाएं नाकाम हो जाएं। कई दफ़ा ऐसा मैंने देखा है, फास्फोरस वगैरह दूसरी जो रोज़मर्रा की दवाएं हैं, सल्फर, आर्सेनिक, सब फेल कर जाएं तो चैलिडोनियम दो तो उससे फ़र्क पड़ता है। अभी चंद दिन पहले एक मरीज़ आया था मेरे पास, उसकी हटती नहीं थी, कई साल से खांसी थी इसी तरह। उसको मैंने चैलिडोनियम और साथ फिर र्यूमेक्स मिला के दी और बहुत नुमाया फ़र्क पड़ा, बहुत जल्दी फ़र्क पड़ा। र्यूमेक्स भी क्रॉनिक खांसियों में बहुत अच्छी है, खुश्क हों और इरिटेशन। लेकिन चैलिडोनियम में तो ये खूबी है कि जो हर वक्त की नॉइंग इरिटेशन है जिसके साथ मरीज़ भी बेचैन और वो ज़िंदगी से नफरत और बेजारी हो जाती है, चैलिडोनियम उसकी चोटी की दवा है। और ये किताबों में तो पता नहीं है लिखा हुआ, मगर मुझे तजर्बे में मैंने देखा है, इट्स वेरी इफेक्टिव। क्योंकि आप बताएं, किताबों के माहिर आप हैं। मुझे इसका तजर्बा नहीं, अच्छा आपने, मगर याद रखें ये मुफीद चीज़ है, बहुत मुफीद है। उसमें खांसी में नरमी सी पैदा कर दे, गुस्सा उस खांसी का ख़त्म हो जाता है। हर वक्त क्या है ना, चिड़चिड़ी खांसी जो गुस्सा दिलाती भी है, गुस्से में आई होती है, बार बार तंग करती है, छीलती है। अब समझते हैं, अभी मैं बात करने किया तो फिर दोबारा शुरू, फिर दोबारा शुरू, तो उसको चैलिडोनियम बिल्कुल ठंडा मिजाज बना देती है, उसको कोई तेजी नहीं रहती। और छूटी भी है तो कोई ज़रा दबा भी लें तो कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं। लेकिन दूसरी खांसियाँ जब ये दूसरी दवाओं में जो ये खांसी की अलामत पाई जाती है, उसमें ऐसा एकदम चैन नहीं आता देखा, या वो क्योर कर देती हैं आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन ये कि चीज़ मौजूद रहे, माइल्ड हो जाए, बिल्कुल बेज़र्ग सी हो जाए, ये चैलिडोनियम की खास अलामत है। चैलिडोनियम ये पैदा कर देती है। यानी खुश्क नहीं, बलगम थोड़ा थोड़ा तो होता है, लेकिन चिपटा हुआ जिस तरह हैपर सल्फ का बलगम है, वो साथ लगा हुआ पूरा तरह जोर से निकलता नहीं, निकले भी तो वहाँ की जगह की सफाई नहीं होती। आप समझती हैं कि बलगम लटका हुआ इसलिए खांसी हो रही है, करके निकाल देंगे उसको तो साफ हो जाएगा, वो नहीं होता। उस खराश को में नरमी पैदा करने के लिए चैलिडोनियम बहुत अच्छी है। चैलिडोनियम में जो खांसी लिखी हुई है अमूमन किताबों में, उसमें वो कहते हैं कि वो खांसी जिसकी जड़ दाईं तरफ फेफड़े में हो, उसमें चैलिडोनियम मुफीद है। लेकिन मैंने जैसा कि बताया, तजुर्बा है, वो खा टॉन्सिल्स की हो, खा और इरिटेशन यहाँ हो, जहाँ मुस्तकिल इरिटेशन तंग करती हो, वहाँ चैलिडोनियम बहुत नरमी पैदा कर देती है, बहुत ही गैर मामूली फ़ायदा पहुँचाने वाली चीज़ है। और अगर खुश्की की तरफ माइल ज़्यादा हो तो र्यूमेक्स, और र्यूमेक्स खुश्क खांसी में बहुत इफ़ेक्टिव है। फास्फोरस हंसने से बढ़ जाती है बहुत, और वहाँ भी हर वक्त की छोटी छोटी क्रेविंग, खुजली। रेस्टॉक्स में खुजली बड़ी नुमाया है, और इससे फ़र्क है उसमें। रेस्टॉक्स में जिस तरह एक्जिमा हो तो खुजली होती है ना, उस तरह लगता है कि अंदर थोड़ा सी शायद कुछ एक्जिमा या जल्दी मरज बन गई है, उस हिस्से को रेस्टॉक्स जल्दी कवर कर जाता है। बाज़ दफ़ा एक ही खुराक से वो तकलीफ दूर हो जाती है, लेकिन फिर दोबारा खांसी आए तो रेस्टॉक्स देंगे, फ़ायदा नहीं होगा। रेस्टॉक्स मुस्तकिल इलाज नहीं है इसका। अगरचे एक्जिमा की चोटी की दवा है, लेकिन रेस्टॉक्स से मिलती जुलती दूसरी दवाएं रेस्टॉक्स की निस्बत ज़्यादा गहरी हैं,
इसलिए रेस्टॉक्स अकेला फायदा नहीं देता, तो फिर कैलकेरिया कार्ब की तरफ मुंतकिल होना पड़ता है या दूसरी दवाओं की तरफ मुंतकिल होना पड़ता है। जॉन्डिस की चोटी की दवाओं में से है। निमोनिया और जॉन्डिस अगर मिल जाएं और राइट साइड निमोनिया हो तो चेलिडोनियम का पहले ख्याल आता है। पथरियों के लिए जो गॉल ब्लैडर की पथरियां हैं उनमें चेलिडोनियम अच्छी है। चेलिडोनियम के जो पेशाब वगैरह का रंग है वो पहले तो कच्चा जर्द होता है, जर्दी ऐसी जिसमें कुछ जहरीली तेजी पाई जाती है, इसलिए अब उसको मैं कच्चा जर्द कहता हूँ, क्योंकि एक जर्द है जो आंखों को बहुत तकलीफ देता है, जिसमें जहरीलापन सा नजर आता है, लेकिन शौक नहीं होता, कच्चा कच्चा होता है। ये चेलिडोनियम में पाया जाता है। और चेलिडोनियम का जो फुजला है वो मिट्टी से रंग का हो जाता है। पेशाब में जर्दी है, फुजला मिट्टी के रंग का हो जाता है। ये जो इलामतें अब आजकल देखने का रिवाज तो नहीं रहा, लेकिन जब आप मरीजों से पूछें तो वो आपको बता सकते हैं। प्लूसी की भी अच्छी दवा है। इसमें पेन जो है गॉलस्टोन की अलामत में यहाँ से पीछे की तरफ शूट करती है हमेशा। और बर्बरिस में क्या करती है? नहीं, हर तरफ सूरज की तरफ रेडिएट करती है। इसकी इलामत ब्रायोनिया से भी मिलती है, और चूंकि ब्रायोनिया भी जिगर और लंग्स वगैरह की दवा है और राइट साइड की दवा है, ये भी राइट साइड की दवा है, इसलिए कंफ्यूज नहीं करना चाहिए इसको ब्रायोनिया से। ब्रायोनिया की तरह ये भी हरकत से बढ़ती है, लेकिन वैसे जब तजुर्बा हो जाए तो पहचाना जाता है ब्रायोनिया का मरीज अलग इससे। इसमें एक फर्क ये भी है कि ब्रायोनिया के मरीज जिस तरफ हरकत हो रही है सांस की, उसको दबाया जाए तो उसको आराम मिलता है, उस तरफ लेटता है। इसलिए जिस तरफ तकलीफ है ब्रायोनिया का मरीज अमूमन उसी तरफ लेटेगा, वरना वो फ्री हो अगर सांस का आना जाना तो हरकत करेगा वैसा और तकलीफ बढ़ेगी। चेलिडोनियम में उससे दर्द होती है, इसलिए उस तरफ नहीं लेटा जाता। तो एक ये भी पहचान है इसकी। और कौन सी दवा है जिसमें प्रेशर से बहुत तकलीफ पड़ती है? नहीं, क्या सिमिसिफ्यूजा में वो फड़कने लग जाते हैं पट्टे। और बेलाडोना भी दाईं तरफ की दवा है, उसमें भी इन्फ्लेमेशन हो जाती है बड़ी, लेकिन बेलाडोना तो टच भी बर्दाश्त नहीं करता, इसलिए इनमें कुछ शिद्दत के लिहाज से पहचाना जा सकता है। बेलाडोना में वायलेंस ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा रिएक्ट करता है इसको, दबाव को। चेलिडोनियम में वो शिद्दत नहीं है, लेकिन जिस तरफ दर्द है उस तरफ लेटा नहीं जाएगा। और ब्रायोनिया इसलिए उस तरफ लेटता है कि उसको हरकत कम से कम हो और उसको हरकत से जो तकलीफ पड़ती है वो ना हो। अब यहाँ चेलिडोनियम में भी हरकत से तकलीफ पड़ती है, लेकिन उसके बावजूद वो पहलू गालिब है, टच का पहलू गालिब आ जाता है, इसलिए एक हिस्से की कुर्बानी करनी पड़ती है।